किसान वीरों सत श्री अकाल। मैं हिमांशु साहू आपका वेलकम करता हूं फार्मिंग सपोर्ट चैनल में। और इस वक्त हम कवर कर रहे हैं डिजिटेक ट्रैक्टर, जो कि देखने के लिए लोगों की कितनी सारी भीड़ लगी हुई थी, आप नीचे देख सकते हैं। तो हम इसके बारे में पता किए तो पता चलता है कि ये ऑनलाइन ट्रैक्टर है, हर तरह से ऑनलाइन सर्विस है। तो चलिए जानते हैं कैसे किस तरह से ऑनलाइन सर्विस है इसकी। और जो किसान वीर हमारे यूट्यूब चैनल पर अभी नए हैं वो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले और पास में आ रही घंटी भी जरूर दबाएं। तो सत श्री अकाल वीर जी। सत श्री अकाल। तो सर हमको बताइए इसमें क्या क्या खासियत है, कितनी देखने में भीड़ लगी हुई थी ट्रैक्टर को। सर ये डिजिटेक ट्रैक्टर है, इंडिया का पहला ऑनलाइन ट्रैक्टर है जो डायरेक्ट प्लांट से कस्टमर को उसके घर पे डोर स्टेप डिलीवरी दी जाएगी। हाँ जी, पहला ट्रैक्टर है लगता है ऑनलाइन दिखने वाला। बिल्कुल सर, ये ऑनलाइन ट्रैक्टर का पहला प्लेटफॉर्म है जो स्पोर्ट्स के द्वारा ये इनिशिएटिव लिया गया। हाँ जी। इस ट्रैक्टर में आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। इसमें हमने तीन स्टेप निकाले, तीन मॉडल्स निकाले हैं, जिसमें हमने TP51 आई। एक्चुअली हमने कस्टमर के खेत के लिए 60 HP का ट्रैक्टर है और इसकी PTO पावर 51 आई है। ये 4 सिलेंडर ट्रैक्टर है। तो 4 सिलेंडर ट्रैक्टर में हम इसमें देख क्या कर रहे हैं, इस ट्रैक्टर में हम 4 सिलेंडर ट्रैक्टर का 60 HP का ट्रैक्टर सुपर एयर क्लीनर के साथ 80 किलो का पहले इसका बम्पर है। हम आगे से चालू होते हैं। ये पहले आप इसके फीचर देखिए, 80 किलो का आपको आगे बम्पर मिलेगा इसका। और आपको आप अगर लुक वाइज देखोगे तो इसमें 2 लाइट, एक बीम लाइट और जो फेवरेट फार्म ट्रैक के कस्टमर पसंद करते हैं LED विद फॉग लाइट। और आपको बिजनेस ट्रैक्टर का बम्पर मिल रहा है। इसमें आप इसको लोडर डोजर के लिए यूज कर सकते हो, आपको कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसका जो फ्रंट है वो फेस लिफ्ट है, ये इसको हम फेस लिफ्ट बोलते हैं। तो ये आप देखने होगा सस्पेंशन के साथ ये इजी टू, आपको उठाना बहुत आसान है। एयर क्लीनर है और पावर शेयरिंग है और 60 HP का ट्रैक्टर है, इसलिए गवर्नमेंट के जो नॉर्म्स है उसमें EGR भी लगा है। भाई जो इंडक्शन है वो काफी हैवी है। इसको API इंडक्शन बोलते हैं। जो API इंडक्शन का काम क्या होता है, ये API इंडक्शन जो अपने पीछे इंडक्शन पे जो जितना भी फोर्स पड़ता है उसको डिवाइड कर देती है। तो आप देखेंगे इसमें जो है हुक है, हम साथ दे रहे हैं। और आपको सीट देखने को मिलेगी। सीट इसकी काफ़ी आकर्षक है। आपको सीट में ये यहाँ पे एडजस्टमेंट है, फ्रंट में एडजस्टमेंट है। आपको ट्रॉली स्विच मिलता है यहाँ पे। अगर हमें ट्रॉली पर ट्रैक्टर चलाना है तो आपको वायरिंग के साथ कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं। यहाँ से आप वायरिंग लीजिए और सीधा अपने ट्रॉली पर लगाइए। एक ये सेफ्टी कंसर्न भी है। और आप ये देखेंगे डबल QRC है जी, डबल QRC, डबल एक्टिंग QRC मिल गया। वहाँ पे स्पूल है, आपको कस्टमर को अलग से डिस्ट्रीब्यूटर लगाने की कोई जरूरत नहीं है। और सारे आप देखेंगे ना तो जो ऑपरेटर्स हैं वो कस्टमर के हाथ के पास ही है बिल्कुल। और कस्टमर को इजी टू हैंडल, अगर कस्टमर 4-5 घंटे ट्रैक्टर चला रहा तो इस पर थकेगा नहीं। तो इसको मद्देनजर रखते हुए ये चला सकता है। और सबसे अच्छी बात है, हम 6 घंटे सर्विस का वादा करेंगे ट्रैक्टर पर। तो उसमें क्या है, हम 5 साल की वारंटी तो दे रहे हैं। 5 साल की वारंटी में 6 घंटे में हम उसको सर्विस भी देंगे। 6 घंटे में हमारी सर्विस कमिटमेंट। और आप देखना है इसका क्या उपयोग है, ये कस्टमर के सेफ्टी के लिए सब। जैसे ट्रैक्टर से थोड़ी गर्म हवा भी आती है और कुछ आता है तो ये कस्टमर के जो पैरों पे होता है उसके लिए एज ए सेफ्टी लग जाना है। आप देखेंगे एक कस्टमर का फीडबैक आ रहा था, उन्हें जो PTO के लिए ना अलग से क्लच चाहिए था। तो ये PTO के लिए यहाँ पे क्लच दिया, PTO क्लच दिया। इसको इंडिपेंडेंट क्लच बोलते हैं। इसका PTO इंडिपेंडेंट है। कस्टमर को इसमें कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अगर एक टाइम में कस्टमर की कोई पंजाब में ऐसा होता है 80% लोग ना खुद ट्रैक्टर नहीं चलाते, ऊपर ट्रैक्टर परचेज करते हैं, पर उनके घर में उनके कोई है रखे हुए हैं, ड्राइवर रखे हुए हैं, तो उनको मद्देनजर रखते हुए थोड़ा पैर रख के ट्रैक्टर चला देते हैं। तो इसमें अभी कस्टमर का सिर्फ यही अपना जो एक टाइम में एक ही जो क्लच प्लेट है, तो कस्टमर के पैसा बचाने के लिए ये करा हुआ है। और इसमें एक खास फीचर जो हम दिखाने में हमें से बोलते हैं बोलता ट्रैक्टर। बोलता ट्रैक्टर, इसके पीछे एक रीज़न ये है, अभी जब इस ट्रैक्टर में हमने केयर बटन लगाया, हम 6 घंटे में सर्विस की बात कर रहे हैं। 6 घंटे में हम सर्विस कैसे देंगे? कस्टमर का फोन खराब है, कंडीशन अप्लाई है, कस्टमर का फोन खराब है, ड्राइवर के पास फोन है, तो ट्रैक्टर में से फोन सुन नहीं रहा है, वो खेत में है, रेंज की दिक्कत है, तो इसको करने के लिए हमने केयर बटन लगाया। आप देखेंगे यहाँ पे तो इस पर स्पीकर, थोड़ा आप जूम करेंगे तो आपको यहाँ पे स्पीकर दिख रहा है और एक यहाँ पे स्विच। ये इसका काम क्या रहेगा? आप थोड़ा यहाँ पर दिखाना, यहाँ पे एक बटन भी है। इस बटन को 7 सेकंड तक ऐसे दबा के रखोगे। तो इस बटन को जब हम 7 सेकंड तक दबा के रखते हैं, हमारा टोल फ्री नंबर है 1800 103 2020। तो इस नंबर पे हमारे कॉल जाएगी। वहाँ पे कस्टमर को पहले तो कंसल्ट किया जाएगा और उसके बाद अगर फिर भी कोई बड़ी कंप्लेन है तो उसकी कंप्लेन जो है वहाँ पे फील्ड में ही जाकर सोल्व की जाएगी, डोर स्टेप पर ही। ऑनलाइन ही हर तरह से ऑनलाइन कहा जाए, हर तरह से हर चीज ऑनलाइन होगी।
अच्छा, इसका 60 लीटर का फ्यूल टैंक है। हाँ जी, 60 लीटर का फ्यूल टैंक। हाँ जी, इसका 60 लीटर का फ्यूल टैंक है। हाँ जी, और हाँ इसमें जी। हमने इंजन के बारे में तो पूरी बात कर ली है कि हाँ आपको जी, पूरा हाँ। 60 एचपी का इंजन मिलेगा। हाँ जी, और इसमें हाँ आपको 51 पीटीओ की पावर मिलेगी, हॉर्स हाँ पावर जी, हाँ जी। की। तो ये कस्टमर के लिए फेज के लिए था। हाँ जी, अब इसमें हाँ जी। हम आ जाते हैं ट्रांसमिशन में। आपको इसमें 8+2 काउंटर में कांस्टेंट मैश आपका गियर बॉक्स हाँ जी, मिलेगा। ठीक है सर। और थोड़ा आप यहाँ पर नजर डालिए, हमने कस्टमर के बेनिफिट के लिए कई फीडबैक से हाँ जी, हाँ जी, आपको, डिजिटल है शायद। हाँ डिजिटल मीटर है। और आपको जो ये स्टीयरिंग है, हाँ जी, ये हाँ इसका स्टीयरिंग का भी आपको लुक मिलेगा। हमने इस पे लुक का हाँ बहुत जी। ध्यान रखा है। तो इसमें एज ए जैसे ऑनलाइन का कस्टमर होता है, डिजिटल हाँ कस्टमर जी, होता है, तो उस हिसाब से इसका ट्रैक्टर का जो मॉडल है और ट्रैक्टर में जो खूबियां हैं उसी के हिसाब से रखी गई हैं। जैसे हाँ जी, हाँ जी। आजकल लोग साइड गियर बहुत पसंद करते हैं। जो हाँ, ऑनलाइन हाँ। का कस्टमर होगा, पूरा एजुकेट कस्टमर होगा, साइड इसको का साइड स्टैंड, साइड हाँ, साइड हाँ। शिफ्ट गियर चाहिए। हाँ जी, तो हाँ साइड में भी हमने बहुत ज्यादा ध्यान रखा कि कस्टमर बैठे बैठे कस्टमर की जी, कोई हाँ। मूवमेंट ना हो पाए, तो बैठे बैठे वो अपने गियर हाँ, चेंज हाँ। कर सकता है। आप देख सकते हो। उसके बाद हम इसमें सेंसी लिफ्ट यूज की है। इंडिया जी, नंबर हाँ। 1 लिफ्ट सेंसी लिफ्ट की जो कैरिंग कैपेसिटी 2000 केजी है। हाँ जी, हाँ तो जी। ईपी इंडक्शन के साथ ट्रैक्टर, इस मॉडल में हम ट्रैक्टर 16 के दे रहे हैं। हाँ जी, आगे हाँ जी। आगे मिलेंगे आपके 750-16 के टायर। हाँ जी, हाँ जी, 750 देख सकते हो। और ये दो मॉडल हैं, हाँ जी, 53i हाँ जी। और 56i। बाकी जो ये ये कलर 53i है, दोनों हाँ ही जी, है। हाँ कलर ऑप्शन है तीनों में मिलेगा। 53i है जो आपका, वो हाँ जी, हाँ 47 जी। एचपी का ट्रैक्टर है। और जो 56i है वो हाँ जी, 55 हाँ जी। एचपी का ट्रैक्टर है, हाँ सेम जी, हाँ फीचर्स के जी। साथ। कहाँ जा तो रहे सब तरह से हर चीज ऑनलाइन होगी। हाँ जी, इसका हाँ जी। ऑनलाइन ऐप भी है डिजिटेक के नाम से, डिजिटेक हाँ। एस्कॉर्ट्स के नाम से हमने ऐप बनाया है। फेसबुक पेज बनाया है। हाँ। हमारा फेसबुक पेज है डिजिटेक एस्कॉर्ट्स। हाँ जी, हाँ इस जी। नाम से इसको सब्सक्राइब भी करें, आप लाइक भी करें और जी, हाँ रिव्यू भी दें और अपना कमेंट भी करें। हाँ जी। बाकी प्राइस की बात करें तो क्या क्या प्राइस होगा सर अभी मार्केट में? आज का जो हमारा कस्टमर यहाँ पे मिला था, तो कस्टमर हमारे से ये जो फीडबैक मिला, मैं अपना फीडबैक तो नहीं दूंगा, मैं कस्टमर का फीडबैक दूंगा। कस्टमर का फीडबैक यह था, प्राइस बहुत वाजिब है। 60 एचपी का ट्रैक्टर 6,60,000 में, बस 5 साल की वारंटी भी, नॉन क्वेश्चन आस्किंग वारंटी, 1 साल का बीमा, जो इंश्योरेंस है, नॉन डेप इंश्योरेंस है। और उसके बाद आरटीओ, डोर स्टेप डिलीवरी। और ये ऐसा ऑनलाइन भी हर चीज कोई खराबी होगा तो ऑनलाइन क्लास मिलेगा इसका कस्टमर के, जब घर पे डोर डिलीवरी होगी। क्या क्या है ये लगा है इसका? हाँ, इसमें हमने ना एक एक्सेसरी का भी ऑप्शन रखा है। अगर कस्टमर एक्सेसरी ऐड करवाता है ऐप में अलग अलग, वो ट्रैक्टर के साथ इम्प्लीमेंट लेता है, तो वो जो कॉस्ट फैक्टर है वो तो वैरी करेगा। हाँ जी, उसके साथ उसे कॉस्ट तो बढ़ती जाएगी। 6,60,000 का ट्रैक्टर, वो कैनोपी लेना चाहता है। और कैनोपी में कई वेरिएंट आते हैं। हाँ जी, हाँ जी। इसमें एलईडी लाइट्स लगवाना चाहता है, कुछ भी कराना चाहता है, तो वो भी हम करेंगे ऑनलाइन। हाँ जी, हाँ। तो इसीलिए ऑनलाइन बहुत फायदा है किसानों को। मतलब कितने घंटे में उसको सेवा मिल जाएगी सर ऑनलाइन है? कस्टमर को हमने सर्विस का कमिटमेंट 6 घंटे का किया, और अगर कोई मेजर फॉल्ट आ जाए तो 48 घंटे में उसका ट्रैक्टर चला कर देंगे। हाँ हाँ, बाकी उसके घर में ही आके घर में ही आके सब कुछ डोर स्टेप होगा। हाँ जी, हाँ। और इसके लिए हमने क्या किया है, हमने सर्विस सेंटर भी खोले पूरे पंजाब में। हमारे काफी सर्विस सेंटर हमने खोले सर्विस स्पॉट में। कस्टमर वहाँ पे भी अपनी सर्विस ले लग सकता है, घर पे भी ले सकता है। तो कस्टमर के लिए ये अच्छा इनिशिएटिव है। तो अभी कौन कौन से एरिया में ज्यादा चल रहा है? अभी पंजाब में ही आया कि दूसरे एरिया में? थोड़ा पहले डिस्प्ले था। हाँ, तो जैसा जैसा कस्टमर का फीडबैक है, कस्टमर से मिला जाएगा। बुकिंग भी हुई है, बुकिंग भी करेंगे। हाँ जी, हाँ बिल्कुल। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद सर। वीडियो देखने के लिए आपका प्रेम पूर्वक धन्यवाद। और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर अभी नए हैं तो सब्सक्राइब तो करिएगा ही। और आपको लगता है कि हमारे अगले किसानों को ये ऑनलाइन ट्रैक्टर के बारे में पता चले, जानकारी हो, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तब तक के लिए जय हिंद।